So we are doing chapter French Revolution, and yesterday we were doing topic Constitution framed by National Assembly. So National Assembly prepared the Constitution in 1791, and with the coming of this Constitution, France became constitutional monarchy. In 1791, France became constitutional monarchy. Or Louis XVI became the constitutional monarch of France. This constitution starts with the Declaration of Rights of Man and Citizen. This constitution starts with the Declaration of Rights of Man and Citizen. So, इसमें उन्होंने freedom of speech, freedom of expression ये सब कुछ दिए थे लोगों को. Divided the people into National Assembly ने two parts में बांटा था. Yesterday I've told you active and passive citizens. Active citizens वो होते थे all the male who were at the age of 25 and who were property owners and taxpayers and non-property owners and men and women all the women and non-property owners male sorry women and non-property owners male they were known as passive citizens. Passive citizens were not given right to vote. Louis became constitutional monarch. Louis was not happy with this. That's why he made secret planning with Austria and Prussia. Louis ne apni secret planning kiske saath ki? Austria and Prussia ke saath to attack on France. But National Assembly came to know about this, and feelings of nationalism spread in France in those days. Roger D. Isle wrote Marseillaise. The national anthem of France. One more question. You have done it before. Who wrote national anthem of France? Roger D. Isle. Roger D. Isle wrote the national anthem of France, Marseillaise. So, इस वजह से आपको ये बताना है. Secret planning was done by Louis. Louis was called by court, and court put the charge of treason on Louis XVI. And Louis was executed on 21st January 1793. One more question. When was Louis executed? 21st January 1793. One more question. Options mein years deke pooch lena. Louis was executed on 21st January 1793. 21st March 1793. 21st August 1793. तो यहाँ पे आपको फिर अपने आप पता चलेगा 21st January 1793 लुईस वाज एग्जीक्यूटेड ऑन 21st January 1793 लर्न ओके फॉर वन मार्क क्वेश्चन अब लुईस ने सीक्रेट प्लानिंग की थी तो दैट्स व्हाई वाज कॉल्ड बाय कोर्ट तो इन ऑन द अदर हैंड इन फ्रांस जैकोबिन एज पीपल वर नॉट हैप्पी विद द नेशनल असेंबली इट डिवाइडेड पीपल इनटू आप कहोगे एक्टिव एंड पैसिव सिटीजंस तो दैट्स व्हाई पॉलिटिकल क्लब्स वर फॉर्मिंग इन फ्रांस एंड आउट ऑफ दिस जैकोबिन क्लब वाज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल क्लब जैकोबिन्स वालों ने क्या किया उन्होंने सबसे पहले तो 21st September 1791 यू हैव टू लर्न 21st September 1791 मोनार्किकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट वाज अबॉलिश्ड 21st September 1791 monarchical form of government was abolished and republican form of government unhone ab establish karni thi so what happened jacobins attacked tuileries learn the name of the palace tuileries jacobins ne tuileries palace pe attack kiya jacobins palace of louis 16 attacked the palace of Tuileries 10th August 1792. 10th August 1792. They attacked the Tuileries palace and massacred the guards. Royal family was surrendered in the palace. Jacobins ne Tuileries palace pe attack kiya. On which date they attacked the Tuileries Palace? 10th August 1792. So who was the leader of Jacobins? Robespierre. Robespierre was the leader of the Jacobin Club. And elections were when?
on 21st September 1791, monarchical form of government was abolished. So elections were conducted in France. 21st September 1791, कौन सी गवर्नमेंट अबॉलिश होगी? मोनार्किकल. एंड इलेक्शंस वर कंडक्टेड इन फ्रांस. अब फ्रांस में क्या हुए? इलेक्शंस. एंड न्यूली इलेक्टेड असेंबली वाज नोन एज कन्वेंशन. न्यूली इलेक्टेड असेंबली को क्या कहा गया? कन्वेंशन. लर्न, न्यूली इलेक्टेड असेंबली वाज नोन एज कन्वेंशन. कौन सी डेट को मोनार्किकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट केम टू एंड? 21st September 1791. एंड आफ्टर दैट इलेक्शंस वर कंडक्टेड इन फ्रांस एंड न्यूली इलेक्टेड असेंबली वाज नोन एज कन्वेंशन. एंड रॉबेस्पियर वाज द लीडर एंड ही इंट्रोड्यूस्ड, ही एस्टैब्लिश्ड रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इन फ्रांस. हु एस्टैब्लिश्ड रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इन फ्रांस? रॉबेस्पियर. रॉबेस्पियर जो था ना, इसके पीरियड को हिस्ट्री में कहा गया, फ्रेंच हिस्ट्री में कहा गया रेन ऑफ टेरर, 1793 टू 94 पीरियड इन फ्रेंच हिस्ट्री केम टू बी नोन एज रेन ऑफ टेरर. अब रॉबेस्पियर ने कुछ काम अच्छे भी किए थे. उसने इक्वल काइंड ऑफ ब्रेड वाज इंट्रोड्यूस्ड बाय रॉबेस्पियर अर्लियर, देयर वाज डिस्क्रिमिनेशन. रॉबेस्पियर, अब ये वन मार्क में आपसे पूछा जा सकता है, तो यू हैव टू लर्न बी इगलाइट. ये वर्ड आपको पूछ सकते हैं. इक्वालिटी ब्रेड, इट मीन्स इक्वालिटी ब्रेड. इक्वालिटी ब्रेड, तो दिस वॉज इंट्रोड्यूस्ड बाई रॉबेस्पियर. पेन डी इगलाइट, पेन भी आना आगे, पेन डी इगलाइट, दिस इज द वर्ड पेन डी इगलाइट. इसका मीनिंग क्या है? इक्वालिटी, इक्वल काइंड ऑफ ब्रेड. तो रॉबेस्पियर सबके लिए इक्वल काइंड ऑफ ब्रेड लेके आया, इक्वालिटी लेके आया. बट रॉबेस्पियर साथ में रेन ऑफ टेरर भी लेके आया. रॉबेस्पियर ने क्या किया? लुइस जो था ना, ही वॉज एग्जीक्यूटेड ऑन 21st January 1793. तो उसकी प्लेस भी लिख लो डी ला कॉनकॉर्ड. डी लॉ एट द प्लेस डी लॉ कौन कोड. लुइस वाज एग्जीक्यूटेड एट द प्लेस ड्यू लॉ कौन कोड. ये जगह का नाम है. लुइस वाज एग्जीक्यूटेड ऑन 21st January 1793 एट द प्लेस डी लॉ कौन कोड. डी लॉ कौन कोड, पेन डी इगलाइट मीन्स इक्वालिटी ब्रेड. डी लॉ कौन कोड, Louis was executed on 21st January 1793 at De La Eaglot. De La, sorry, Concord place, jagah ka naam hai. So Louis was executed. Robespierre came to power, brought republican form of government. Jo assembly set up hui thi, that was known as convention. So Robespierre ne aate hi kya kiya? Equality leke aaya, equal kind of bread leke aaya. P D Eaglite, Pain D Eaglite. तो ये थी इक्वालिटी ब्रेड, पेन डी इगलाइट. तो दिस इक्वालिटी, इक्वल काइंड ऑफ ब्रेड वाज इंट्रोड्यूस्ड बाय रॉबेस्पियर. बट रॉबेस्पियर, इसने एक और काम किया था, अबॉलिश स्लेव ट्रेड. रॉबेस्पियर ने 1794 में, इन विच ईयर रॉबेस्पियर अबॉलिश स्लेव ट्रेड? वन मार्क क्वेश्चन. इन 1794, हु अबॉलिश स्लेव ट्रेड इन 1794? लुई 16, रॉबेस्पियर. तो आपको बताना है रॉबेस्पियर हु अबॉलिश स्लेव ट्रेड. लुई 16, रॉबेस्पियर और नेपोलियन बोनापार्ट. तो किसने स्लेव ट्रेड 1794 में अबॉलिश किया था? रॉबेस्पियर. वन मार्क क्वेश्चन, हु इंट्रोड्यूस स्लेव ट्रेड इन 1804? रॉबेस्पियर, लुई 16, नेपोलियन बोनापार्ट. नेपोलियन बोनापार्ट ने इसे री इंट्रोड्यूस किया था, यू नो इट वेरी वेल. इसे हम बाद में करेंगे. तो रॉबेस्पियर स्लेव ट्रेड, स्लेवरी उसने अबॉलिश की थी 1794 में. बट हिज पीरियड केम टू बी नोन एज रेन ऑफ टेरर बिकॉज if he caught someone speaking against republican form of government, then he sent person to Gulleton. Now what's Gulleton? Look here, Gulleton, it was a device by which person was beheaded. It was a device by which person was beheaded. Person ka dhad sir se, sir jo tha wo dhad se alag kar dete the.
It was a device by which person was beheaded, named after the name of Dr. Gulleton. Dr. Gulleton के नाम से इसका नाम पड़ा था. तो Robespierre sent person to Gulleton, so who spoke against republican form of government. He was also sent to Gulleton by the court. उसे भी Gulleton भेज दिया गया by the court. So with his death, reign of terror in France came to an end. अब फ्रांस में जो नेक्स्ट गवर्नमेंट आई दैट वाज डायरेक्टरी रूल. तो वन मोर क्वेश्चन आपसे ये पूछ सकते हैं, विच रूल वाज एस्टैब्लिश्ड इन फ्रांस आफ्टर द डेथ ऑफ रॉबस्पियर, विच रूल. तो आपको पूछ सकते हैं मोनार्किकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, रिपब्लिकन के डायरेक्टरी रूल. तो आपको बताना है डायरेक्टरी रूल. हाउ मेनी डायरेक्टर्स वर देयर इन डायरेक्टरी रूल? देयर वर 5 डायरेक्टर्स. And there were clashes between the directors regarding powers. आपस में लड़ते रहते थे powers को लेके. And their rule brought political instability in France. Directory rule was established after the end of the republican form of government in France. And there were 5 directors. There were clashes between the directors. Their rule brought political instability in France. तो इस वे से पीपल वर फेड अप विद दिस टाइप ऑफ रूल. दो डायरेक्टर्स ब्रोट डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बिकॉज पावर्स वर डिवाइडेड. एज किसने कहा था पावर शुड बी डिवाइडेड बिटवीन लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी? मोंटेस्क्यू, स्पिरिट ऑफ लॉज में. तो डायरेक्टरी रूल में नो डाउट पावर्स वर डिवाइडेड, बट पावर्स को लेके ये लोग लड़ते रहे डायरेक्टर्स. तो देयर वर क्लैशेज एंड डायरेक्टरी रूल केम टू एन एंड. पीपल वॉन्टेड टू ब्रिंग strong leader in France, and they saw all the qualities among Napoleon in the Napoleon. So Napoleon became the ruler of France in 1804. Question is, who was Napoleon, ruler of France? In which year? One more question. देखो कितने बन जाने हैं. In which year Napoleon became ruler of France? 1804. Napoleon क्या Bourbon dynasty को belong करता था? No, he was outsider. Napoleon didn't belong to Bourbon dynasty. He was an outsider. He became the ruler of France in 1804. He was military dictator and then he became ruler of France. Aate kya issue kiye? Civil codes. He issued civil codes and he also introduced monarchy. Reintroduced monarchy in France. Who reintroduced monarchy in France in 1804? Napoleon Bonaparte. Who reintroduced monarchical form of government in France? क्योंकि directors तो लेके आए थे democratic form of government. तो who reintroduced? Because monarchy was abolished on 21st September 1791. You know it well. Monarchy तो abolished हो चुकी थी. तो who reintroduced monarchy? वो किसने reintroduce की? Napoleon Bonaparte. Napoleon ने monarchy को reintroduce किया in आप कहोगे 1804. और नेपोलियन ने एक और काम किया. ही री इंट्रोड्यूस्ड स्लेव ट्रेड. हु अबॉलिश्ड स्लेव ट्रेड इन 1794? रॉबस्पियर. हु री इंट्रोड्यूस्ड स्लेव ट्रेड इन 1804? नेपोलियन बोनापार्ट. नेपोलियन ने स्लेव ट्रेड दोबारा री इंट्रोड्यूस कर दिया फ्रांस में एंड ही इशूड सिविल कोड्स. अब उसके सिविल कोड्स इतने अच्छे लगे पीपल बिकेम हिज फॉलोअर्स. आपको इसमें वन मोर क्वेश्चन पूछा जा सकता है गिल्ड्स, क्योंकि उसके कोड्स में ये वर्ड आ रहा है गिल्ड्स. हम कहते हैं ही रिमूव्ड द रिस्ट्रिक्शंस ऑन द गिल्ड्स. तो गिल्ड्स का मीनिंग पूछ सकते हैं एसोसिएशन ऑफ ट्रेडर्स. गिल्ड्स मींस एसोसिएशन ऑफ ट्रेडर्स. ही रिमूव्ड द रिस्ट्रिक्शंस ऑन गिल्ड्स क्योंकि उसने फ्रीडम ऑफ ट्रेड दी थी. नेपोलियन गेव फ्रीडम ऑफ ट्रेड. व्हाट डू मीन बाय गिल्ड्स? एसोसिएशन ऑफ ट्रेडर्स. ठीक है. तो नेपोलियन जो था ही बिकेम द रूलर ऑफ फ्रांस इन 1804 एंड ही इंट्रोड्यूस सिविल कोड्स. बट साथ में उसने री इंट्रोड्यूस भी कुछ किया. री इंट्रोड्यूस में क्या क्या कहेंगे? मोनार्किकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट एंड देन स्लेव ट्रेड, दोनों उसने री इंट्रोड्यूस किए थे. बट लाइक क्यों किया लोगों ने? बिकॉज ऑफ हिज सिविल कोड. हु इशूड नेपोलियनिक कोड? नेपोलियन. हु इशूड सिविल कोड? नेपोलियन. दोनों का आंसर इज सेम. हु वाज नेपोलियन? रूलर ऑफ फ्रांस. ठीक है. नेपोलियन वांटेड द टेरिटोरियल एक्सपेंशन ऑफ फ्रांस. ही डिड द टेरिटोरियल एक्सपेंशन ऑफ फ्रांस. उसने टेरिटोरियल एक्सपेंशन की एंड फॉर दिस अटैक ऑन यूरोपियन कंट्रीज.
क्योंकि वो फ्रांस की टेरिटोरियल, जैसे हिटलर नहीं चाहता था टेरिटोरियल एक्सपेंशन लेबेंसरम में, तो नेपोलियन ने भी फ्रांस की टेरिटोरियल एक्सपेंशन की एंड यूरोपियन कंट्रीज मेड एन अलायंस अगेंस्ट नेपोलियन. तो नेपोलियन वाज अलायंस, क्या होता हैंड ज्वाइन करना. व्हाट डू मीन बाय अलायंस हैंड ज्वाइन करना. नेम द कंट्रीज दैट मेड एन अलायंस अगेंस्ट नेपोलियन. ए बी आर पी, ऑस्ट्रिया, ब्रिटेन, रशिया, प्रशिया. यू हैव टू लर्न लाइक दिस. Name the countries that made an alliance against Napoleon. Name the European countries: Austria, Britain, Russia, Prussia. These countries made an alliance against Napoleon and defeated him in the Battle of Waterloo. In which year Battle of Waterloo was held? In 1815. Which battle? Waterloo. And who got defeated in this battle? Napoleon Bonaparte. Napoleon got defeated in this battle. Battle of Waterloo में कौन हारा? Napoleon. European countries कौन सी थी जिन्होंने Napoleon को हराया? Austria, Britain, Russia, Prussia. One more question. And in which battle Napoleon got defeated? Battle of Waterloo. In which year Battle of Waterloo was held? 1815. Napoleon was sent to, then after the defeat, Napoleon was sent to, कहाँ भेजा गया? Saint Helena's Island. Napoleon को किधर भेज दिया European country ने? Saint Helena's Island, where he died in 1822. So this is about Napoleon. Napoleon was ruler of France and in 1804 में बना. रीइंट्रोड्यूस मोनार्की, रीइंट्रोड्यूस स्लेव ट्रेड विच वॉज अबॉलिश्ड 10 इयर्स बिफोर बाय रॉबेस्पियर, बट नेपोलियन ने रीइंट्रोड्यूस किया. अब नेपोलियन लेके आया मोनार्कीकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, रीइंट्रोड्यूस सिविल कोड्स. ही वॉज लाइक बाय द पीपल ऑफ फ्रांस, गिल्ड्स का मीनिंग आना चाहिए. देन उसके सिविल कोड्स जो थे लोगों को अच्छे लगे एंड ही डिड द टेरिटोरियल एक्सपेंशन ऑफ फ्रांस. और European countries made an alliance against Napoleon. European countries के आपको name आने चाहिए. Alliance means hand join करना. And Napoleon was defeated in the Battle of Waterloo in 1815. After that he was sent to Saint Helena's Island where he died. So it means अब आपके बन गए थोड़े से और topic हैं, जैसे आपको आ जाए कि in France slave trade was totally abolished in which year? 1848. 1848 में वन मार क्वेश्चन. इन विच ईयर स्लेव ट्रेड वाज टोटली, स्लेवरी वाज टोटली अबॉलिश्ड इन फ्रांस. रॉबेस्पियर अबॉलिश्ड इन 1794. नेपोलियन रीइंट्रोड्यूस्ड इट 1804, बट स्लेवरी वाज टोटली अबॉलिश्ड बाय फ्रेंच गवर्नमेंट इन 1848. वन मार क्वेश्चन. इन विच ईयर स्लेवरी वाज टोटली अबॉलिश्ड, आपको बताना है. 1848 स्लेव ट्रेड था किस किस में? देर वॉज ट्राइंगुलर स्लेव ट्रेड था. किस किस में था? अपने आप सोचो. आपको थ्री कॉन्टिनेंट्स में बोलती हूँ. यूरोप, फिर आप आ जाओ नीचे, यूरोप, अफ्रीका एंड देन अमेरिका. अपने आप इस मैप को ब्रेन में लेके आओ. देखो ट्राइंगल बना, यूरोप, अफ्रीका एंड अमेरिका. देर वॉज ट्राइंगुलर स्लेव ट्रेड, ठीक है. अब फ्रेंच ट्रेडर्स, क्योंकि यूरोपियन थे, फ्रांस यूरोप की कंट्री है, फ्रेंच ट्रेडर्स जो थे किधर जाते थे? अफ्रीकन मार्केट्स. तो यू नो इट वेरी वेल ना कि अफ्रीकन को शुरू से ही इन्होंने स्लेव ट्रेड किया. आपने अफ्रीकन्स भी स्लेव रहे हैं यूरोपियंस के अंडर, जैसे इंडियंस रहे हैं ना स्लेव, अफ्रीकन्स भी रहे हैं. इन्होंने अफ्रीका की भी पेपर डिविजन की थी यूरोपियन कंट्रीज ने. अफ्रीका को भी पार्ट्स में बांटा था. अफ्रीका के लोग भी अपने घरों में रहते हुए स्लेव्स बन गए थे जैसे इंडियंस बने थे. तो यूरोपियन मर्चेंट्स, फ्रांस के मर्चेंट्स अफ्रीकन मार्केट्स में जाते थे एंड वहां से किसको खरीदते? स्लेव्स. सोल्ड देम इन अमेरिकन मार्केट्स और इन यूरोपियन मार्केट्स. तो देयर वाज स्लेव ट्रेड. तो दिस स्लेव ट्रेड वाज फर्स्टली अबॉलिश्ड बाय रॉबेस्पियर 1794, बट रीइंट्रोड्यूस्ड बाय नेपोलियन 1804. And it was totally abolished by French government in 1848. अब इनके ports कौन कौन से थे? आपको ports एक बार पता होने चाहिए. Nantes, Bordeaux, Marseilles. Nantes and Bordeaux आप याद रखो बस. Nantes, N-A-N-T-E-S, Nantes, Bordeaux.
These were the ports, Nantes and Bordeaux, Bordeaux, Nantes ports, Nantes and Bordeaux. ये उनके पोर्ट्स थे, Nantes and Bordeaux. These were the ports, Nantes and Bordeaux. Bordeaux. These were the ports. तो फ्रेंच ट्रेडर्स पहले जाते थे अफ्रीकन मार्केट्स, बोथ स्लेव सोल्ड देम इन यूरोपियन एंड अमेरिकन मार्केट्स. स्लेवरी वाज टोटली अबॉलिश्ड इन फ्रांस इन 1848. व्हाट हैपेंड विद वुमेन? तो इसमें आप बताओगे, इन फ्रांस मेन वर गिवन राइट टू वोट इन 1791, बिकॉज इन 1791 फ्रांस बिकेम कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की एंड पीपल who were at the age of 25, they were given right to vote. So it means chahe wo property owners ko hi mile the, but right to vote was given to men in 1791. Women struggled a lot. Women were demanding that they should also given right to vote. But in France, women had to struggle for about 200 years. And in women of France vote right to vote in 1946. One more question. France ki women ko right to vote kab mila? 1946. One more question. In which year French women got right to vote? French women got right to vote in 1946. Agar easy learn karna hai to India ki azadi se ek saal pehle. Kabhi galat nahi hoga. French women got right to vote in 1946. Slavery was totally abolished in France in 1848. Ye sare one mark questions hain jo aapke ban jane hain. So in this way you have to learn your chapter French Revolution. Ab aapko Tuileries Palace pata chal gaya. Kab us pe attack hua? 10 August 1792 when monarchy was abolished. Monarchy ko kab abolish kiya gaya tha? To aapko pata hona chahiye 21st September 1791. Aur uske baad France mein kya hue? Elections. न्यूली इलेक्टेड असेंबली क्या थी? कन्वेंशन. एंड किसका रूल आया? रॉबस्पियर. कैसी गवर्नमेंट लेके आया? रिपब्लिकन. कैसा पीरियड लेके आया? रेन ऑफ टेरर. आतंकवाद का पीरियड. ठीक, पीरियड ऑफ रॉबस्पियर केम टू बी नोन एज रेन ऑफ टेरर, क्योंकि गुलेटन भेजता था पर्सन को, लोगों को किधर भेजता था? गुलेटन. इट वॉज अ डिवाइस बाई विच पर्सन मस्ट बी हेडेड. तो इट मीन्स रॉबस्पियर अगर इक्वालिटी भी लाया, पे एंड डी ईगल आइट लेके आया, इक्वल काइंड ऑफ ब्रेड भी लेके आया, इक्वालिटी. लुईस वाज एग्जीक्यूटेड ऑन 21st जनवरी 1793 एट द प्लेस डी ला कॉनकोर्ड, द प्लेस वेयर लुईस वाज एग्जीक्यूटेड. मैरी आल्सो मेट विद सेम फेट आफ्टर फ्यू मंथ्स. आपको पता है मैरी को भी एग्जीक्यूट कर दिया गया था आफ्टर फ्यू मंथ्स, मे बी इन अक्टूबर. लुईस वाज एग्जीक्यूटेड इन जनवरी, मैरी इन अक्टूबर. मैरी आल्सो मेट विद सेम फेट. मैरी को भी एग्जीक्यूट किया था, क्योंकि मैरी आपको पता कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबल रही है वो. शी वॉज नॉट गुड पार्टनर ऑफ लुईस 16. शी वॉज प्रिंसेस ऑफ ऑस्ट्रिया. ये सारे वन मार्क क्वेश्चन है. लुईस ने सीक्रेट प्लानिंग किसके साथ की? ऑस्ट्रिया एंड प्रशिया. अब मैं बोलूँ जर्मनी एंड इटली, तो आपको करेक्ट ऑप्शन ढूंढनी है, ऑस्ट्रिया एंड प्रशिया. लुईस मेड सीक्रेट प्लानिंग. तो कोर्ट ने लुईस को कौन सा, कोर्ट ने उसके ऊपर चार्ज लगाया, लुईस के ऊपर विच चार्ज वाज इम्पोज बाय कोर्ट. तो उसके ऊपर कौन सा चार्ज लगा था लुईस के ऊपर? उसके ऊपर लगा था चार्ज ऑफ ट्रेजन. एंड लुईस वाज चार्ज ऑफ ट्रेजन उसके ऊपर लगा. एंड लुईस वाज एग्जीक्यूटेड ऑन 21st जनवरी 1793 एट द प्लेस डी ला कॉनकोर्ड. तो इस वजह से आपको इसको लर्न करना है. एंड देन हु वाज रॉबस्पियर? Leader of Republican form of government. After Republican, which type of government was established in France? Directory rule came in France. How many directors were there? आपके ये सारे वन मार्क क्वेश्चंस हैं. कैसा रूल लेके आए directors? Political instability लेके आए. That's why they were not liked. And who? Which type of government was established in France after directory rule? Monarchical form of government. Who introduced monarchy? Napoleon. ठीक है. फिर आपको बताना है नेपोलियन ने कुछ और भी रीइंट्रोड्यूस किया था. दैट वाज स्लेव ट्रेड. स्लेव ट्रेड व्हिच वाज अबॉलिश्ड बाय रॉबस्पियर इन 1794 आफ्टर 10 इयर्स. हु रीइंट्रोड्यूस?
नेपोलियन। 10 ईयर्स के बाद किसने रीइंट्रोड्यूस किया था? नेपोलियन। अब ये स्लेव ट्रेड पूरी तरह से फ्रांस की गवर्नमेंट ने कब खत्म किया? 1848। फ्रांस की वुमेन को राइट टू वोट कब मिला? 1946। व्हेरेज इन फ्रांस मेन वोट राइट टू वोट मेन को कब मिला? 1791। एंड वुमेन इन फ्रांस स्ट्रगल फॉर अबाउट हाउ मेनी इयर्स? 200 इयर्स। एंड लास्ट इन 1946 फ्रेंच वुमेन वोट राइट टू वोट। सो दिस इज अबाउट द होल चैप्टर फ्रेंच रेवोल्यूशन। वी हैव डन ईच एंड एवरी पॉइंट बट स्टिल थोरो रीडिंग इज रिक्वायर्ड। यू हैव टू डू थोरो रीडिंग ऑफ दिस चैप्टर ताकि कोई भी आपका क्वेश्चन मिस ना हो जाए। इज इट क्लियर?